तो भैया जी ये अभी चेक जो है ना ये शोकेस में शोपीस की तरह ही रखने वाला रह गया, तो अभी इसका जो है ना उन्होंने कहा कोई हल नहीं है। यहाँ पर भैया जी व्हीकल सर्टिफिकेशन वालों की जो है ना पिछले 1 किलोमीटर से लाइन चल रही है। पहले आज तक इतनी लंबी हमने लाइन नहीं देखी आ रही। तो आप चेक करें पूरी जो है ना एक तरह की कारपेट बनी पड़ी है। ये चेक करें ना, यहाँ से लेकर वो सामने दरख्तों तक, वो सामने भी खेत है। तो ये सरसों है। अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। व्लॉग अपना जी करते हैं स्टार्ट। तो जनाब सीन ये है कि आज मैं जा रहा हूँ सिटी में। अपना एक जो है ना छोटा सा काम है। अगर आप रेगुलर व्यूवर्स हैं ना मेरे, तो आपको पता होगा कि हमें जो है ना फ्लड के बाद जो है ना गवर्नमेंट की तरफ से कुछ जो है ना पैसे जारी हुए थे चेक पर। तो वो चेक जो है ना मेरे दादा के नाम आ गया। तो दादा अबू जो है ना फौत हो गए हुए हैं, तो उनकी वजह से जो है ना वो पैसे हमें नहीं मिल सकते थे। लेकिन उनमें कुछ जो है ना उन्होंने कहा, पहले तो कहा उन्होंने कि आपको चेक ही नहीं मिलेगा, लेकिन फिर उन्होंने कहा, फिर मुझे कॉल आई डिप्टी कमिश्नर के जो है ना ऑफिस से कि आप आ जाएं, आप जो है ना बयान हल्फी ले आएँ, साथ डेथ सर्टिफिकेट ले आएँ और आपको हम जो है ना चेक दे देते हैं और आपको जो है ना पैसे मिल जाएंगे। जब वो दिया तो बैंक वालों के पास गया, तो बैंक वालों ने कहा हमारा जी मैनेजर ही छुट्टी पर है, तो आप जो है ना 4-5 दिन बाद आना। तो आज वो दिन है। तो अभी इरशाद भाई भी मेरे साथ हैं, तो अभी जा रहे हैं, जाकर जो है ना बैंक वालों से पता करते हैं। चेक मेरे पास है, अगर अपना जो है काम हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो भी ठीक है, वरना जो है ना फिर वापस आ जाएंगे। तो फिलहाल के लिए यही काम है। पिछली 2-3 वीडियोस में आपको मैंने दिखाया होगा किस तरह हम जो है ना चेक लेने के लिए गया था, क्या क्या सीन था। तो अगर आप मेरे जो है ना रेगुलर व्यूवर्स हैं, शायद आपको पता होगा। अगर आप चैनल को जो है ना नहीं ना सब्सक्राइब किया और आपने न्यू वीडियो जो है ना आप देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ जो है ना चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो पूरा सीन आपको दिखाते हैं। तो अभी निकलते हैं। यहाँ पे मैं जो है ना रोड से साइड पर हटकर जो है ना वीडियो के इंट्रो कर रहा हूँ, क्योंकि वहाँ से ट्रैफिक गुजरती है तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना शोर आता है। तो अभी यहाँ पर भैया जी व्हीकल सर्टिफिकेशन वालों की जो है ना पिछले 1 किलोमीटर से लाइन चल रही है। पहले आज तक इतनी लंबी हमने लाइन नहीं देखी। तो यहाँ पर एक वो सर्टिफिकेट मिलता है ना व्हीकल की हेल्थ का, कि क्या ये रोड पर चल सकती है या नहीं। तो आजकल आपको पता है कि बड़ी सख्ती हुई है। तो कल भी काफ़ी लंबी थी, लेकिन इतनी लंबी नहीं थी। अभी ये तकरीबन 1 किलोमीटर के बराबर है। तो पीछे काफ़ी देर से जो है ना चल रहे हैं और पीछे से आ भी रहे हैं, साथ साथ जो है ना रुक रहे हैं। तो अभी मैं इनको ऑफिस आपको दिखाता हूँ। तो ये अच्छी बात ही है, क्योंकि पहले तो ऐसा ही होता था कि एक बार ले लेते थे, उसके बाद भूल जाते थे। ये ऑफिस है, यहाँ पर जो है ना इनका चेकअप होता है। पहुँच चुके हैं बैंक, देखते हैं यहाँ पर क्या सीन है। ये भी उनके नाम पर आया हुआ है, तो इसका कोई हल भी जो है ना नहीं निकल सकता। तो अभी निकलते हैं यहाँ से। बाकी और कोई काम है तो नहीं। इरशाद को यहाँ पर 1-2 काम है, वो उसके करते हैं। अभी वो ATM पर है, तो फिर निकलते हैं वापसी के लिए। चलो खैर, जो होना होता है अच्छे के लिए। जो यहाँ पर जो है कल मैं शॉप से जो है ना सामान लेकर गया था, तो 1-2 चीज़ें जो है ना यहीं पर छोड़ कर चला गया था। तो पीछे से मेरे ख्याल में भाई जो है ना कॉल करता रहा शॉप वाला। तो अभी ये हमारी जो है ना ओल्ड सब्ज़ी मंडी है, यहाँ पर पहुँच चुका हूँ। तो शॉप वाले से जो है ना अपना सामान उठा लेते हैं। क्या बनया? तो जनाब अभी यहाँ से काम हो चुका है ख़त्म, और अभी निकलते हैं घर वापसी। सामान जो है ना इरशाद ने भी ले लिया। अब बस एक ही काम है, घर जाकर जो है ना वेले बैठना। सुबह तक धुंध थी, लेकिन मौसम जो है ना कल की तरह तो नहीं क्लियर। कल जो है तगड़े वाली धूप निकली थी, लेकिन आज उतनी तगड़ी धूप नहीं है जितनी कल थी।
काफ़ी दिनों के बाद आपको जो है ना मैं अपनी फसल जो है ना दिखाने जा रहा हूँ। तो तकरीबन जो है 10 दिन पहले या 10 दिन से भी ज़्यादा हो चुके हैं। मैंने जो है ना अपने मटरों को जो दरिया के पास वाले थे ना भैया जी, उनको जो है ना खाद और पानी जो है ना लगा दिया था, उसके साथ कुछ दवाइयाँ भी दी थी। तो लास्ट व्लॉग के बाद मैंने आपको अपने जो है ना मटर नहीं दिखाया, क्योंकि लास्ट व्लॉग जिसमें हमने स्प्रे की थी ना, उसके बाद शायद मैंने आपको जो है ना मटर नहीं दिखाया। तो अभी अपने मटर चेक करें तो अभी भैया जी अपने मटरों की हालत ऐसी है, तकरीबन ये कह लेना कि एक हाथ जो है ना वो ऊपर हो चुके हैं। तो अभी कहीं कहीं जो है ना, कहीं रेयरली यहाँ पर ये चेक करें ना, इन्होंने फूल लेना भी जो है ना स्टार्ट कर दिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने मटरों की हालत जो है ना काफ़ी अच्छी है। तो अभी सामने पीछे वो आगे सामने ये चेक करें ना, यहाँ पर बाइक खड़ी करके तो अभी मैं यहाँ से गया हूँ आगे, पूरा जो है ना एक राउंड लगा कर आया हूँ। तो मैंने कहा चलो आपको भी दिखा देते हूँ। तो पिछले 3 दिनों से भैया जी मौसम यहाँ पर जो है ना पूरा क्लाउडी है। तो अभी वो सामने हल्का सा सूरज नज़र आ रहा है, लेकिन बादल हैं। तो तकरीबन 3 बजे का टाइम है अभी। तो सारा दिन भी तकरीबन हल्की फुल्की धूप निकली है, वो भी मैक्सिमम कोई 1-2 घंटे होगी, वो भी हल्की फुल्की। उसके बाद जो है ना सारा दिन धुंध ही रही है। तो अभी फिर से जो है ना धुंध पड़ना स्टार्ट हो जाएगी। आप साइडों से चेक कर सकते हैं, चारों तरफ भैया जी हल्की हल्की जी ना आपको फॉग नज़र आ रही होगी। तो तकरीबन इन्होंने ना 1 वीक के बाद जो है ना इंशाल्लाह जो है ना फूल लेने स्टार्ट कर देने। अभी जो पहले दाने जो है ना ज़मीन से निकल आए थे ना पानी लगाने से पहले, तो उनके अंदर क्योंकि उनका कद भी बड़ा, वैसे भी उनकी जर्मिनेशन तकरीबन पूरी हो चुकी है। तो उन पे ऊपर जो है ना मतलब जो बड़े हैं ना टहनियाँ या कह लें अपना इसके मटर की यार बेल, उसके अंदर जो है ना फूल लगना स्टार्ट हो गया। लेकिन बाकी जो है ना 10 दिन के अंदर जो है ना फूल ले लेंगे। तो फिर इसके बाद जो है ना जब ये फूल उठाना स्टार्ट करेंगे तो इनको एक और स्प्रे करवानी पड़ेगी। तो ये लास्ट स्प्रे हो गई। तो अभी जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अपने जो है ना काफ़ी खूबसूरत तरीके से मटर जो है ना यहाँ पर खड़े हुए। तो अभी जाते हैं यहाँ से, वो ऊपर से चक्कर लगाते हैं, फिर अपनी बाइक सामने ही खड़ी हुई है। तो निकलते हैं यहाँ से फिर घर के लिए। काफ़ी ठंड है, हल्की फुल्की जो है ना हवा चल रही है आज। इस वाले खेत के अंदर जो है ना हल्का फुल्का थोड़ा सा जो है ना स्ट्रेस में गया मैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इनको जो है ना एक बीमारी लग जाती है जब आप पानी देते हैं ना। ये चेक करें ना, यहाँ से जो है ये ख़राब होना स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर ये बीमारी बढ़ती गई तो पूरा जो है ना तना ही सूख जाएगा। तो स्प्रे तो मैंने इसकी हिफाजती जो है ना करवा दी हुई है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि इसको जो है ना पानी दोबारा कहीं से पड़ा हुआ है, तो वो अभी नज़र तो नहीं आ रहा। तो सबसे पहले इनको ही पानी लगाया था, इनकी हालत तो अभी चेंज होने जानी चाहिए। उस सामने वाले एकड़ को जो है ना लास्ट में लगाया था। तो अभी ये चेक करें, हल्के हल्के से जो है ना येलो नज़र आ रहे हैं ना जहाँ से। तो वहाँ पर भैया जी इनको जो है ना पानी का स्ट्रेस है, और बाकी ये जो है ना नीचे से इसको हम जो है फंगस बोलते हैं एक तरह की। तो ये पूरे जो है ना तने ख़राब कर देती। उम्मीद है तो है स्प्रे करवा दी हुई है कि ये कंट्रोल हो जाएगी। अगर नहीं कंट्रोल होती तो फिर मामला जो है ना ख़राब हो जाएगा। लेकिन अभी कर भी क्या सकते हैं, स्प्रे तो हो कि ये बस अभी अल्लाह की मर्ज़ी, जो होगा देखा जाएगा। तो यहाँ पर ये सीन चल रहा है। तो अभी इसके अंदर यार अभी तक पानी मुझे लगता है कि कहीं से जो है ना दोबारा पानी पड़ गया हुआ है। बहरहाल जो भी है, पानी जो है ना मैंने इनको बहुत हल्का हल्का लगाया था, क्योंकि ये स्ट्रेस में ज़्यादा ना चले जाएँ। अगर ये ज़्यादा स्ट्रेस में जाते हैं ना, मतलब ये येलो होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो पूरा तना ही ख़राब हो जाता है। तो ये चेक करें ना, इस खेत के अंदर सबसे ज़्यादा मुझे येलो नज़र आए, बाकी के अंदर काम में ये चेक करें ये तने इस तरह ख़राब होना स्टार्ट हो गया। तो देखते हैं जब जैसे जैसे ज़मीन नीचे से सूखती है क्या ये रिकवर होते हैं या फिर इसी तरह के रहते हैं। ये चेक करें ना, यहाँ पर भी सबसे ज़्यादा यहाँ पर हैं, ये आगे तक जो है ना पूरे जो है जलना स्टार्ट हो गए, बल्कि ख़राब हो चुके हैं। इनकी ग्रोथ जो है ना तकरीबन यहाँ पर रुकी हुई है, ये आगे नहीं बढ़ रहे। तो ये भी साथ साथ भैया जी चलता रहता है। ये आप भैया जी खेत चेक करें किस तरह जो है ना सरसों के खेत में जो है ना फूल उठाए हुए। तो यहाँ पर जो है ना मैं बिल्कुल खेत के सामने ही खड़ा हूँ, बहुत ही जो है ना कमाल की स्मेल आ रही। तो आप चेक करें, पूरी जो है ना एक तरह की कारपेट बनी पड़ी है। ये चेक करें ना, यहाँ से लेकर वो सामने दरख्तों तक, वो सामने भी खेत है। तो ये सरसों है, इसके अंदर जो है ना लोगों ने चारे के तौर पर बस बरसीम भी जो है ना काश्त किया हुआ, क्योंकि ये जल्दी सरसों ग्रो हो जाता है। तो ये चारे के अंदर इस्तेमाल होगा, इससे बीज नहीं निकालने वाले। तो अभी चेक करें ना भैया जी कैसे जो है ना पूरी कारपेट बनी पड़ी है। ये चेक करें, खूबसूरत। ये खड़ी है भैया जी अपनी बाइक। तो अभी निकलते हैं यहाँ से, असर का भी टाइम होने वाला है। तो हवा यहाँ पर भैया जी काफ़ी तगड़ी चल रही है। अभी मैं आपको जो है ना हल्का सा जूम करके दिखाता हूँ। तो ये चेक करें ना, दरख्त हिल रहे हैं। तो कभी कभी स्लो हो जाती, लेकिन अच्छी खासी जो है ना तकरीबन जो है ना 10-12
किलोमीटर के हिसाब से जो है ना हवा चल रही है। तो निकलते हैं अभी यहाँ से। बाइक मेरी ये खड़ी है, तो ये भैया ये रास्ता है, अक्सर आपने जो है ना मेरे व्लॉग्स में देखा होगा। तो इस वीडियो को जो है ना यहीं पर क्लोज कर देते हैं। आई होप कि आपको वीडियो जो है ना अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया चैनल को जो है ना सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह इसी तरह की बढ़िया सी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।